करता हूँ अच्छे होगी। तो दोस्तों मैं आपके लिए लेकर आया हूँ एक धमाकेदार। दोस्तों हम आपके लिए आज RGB कीबोर्ड और RGB और अभी तो रुको, क्लाइमैक्स अभी बाकी है। तो आज हम आपके लिए लेकर आए गेमिंग कीबोर्ड और अच्छा तुमको सिखा दिया है। सो दिखाइए भाई क्या है और क्या नहीं है। देख लो आप, ये है माउस, और एक कीबोर्ड। ये है कीबोर्ड, RGB कीबोर्ड। और इसकी प्राइस और इसकी पूरी डिटेल और इसको चला के दिखाने वाले हैं हम लास्ट में। सो बने रहिए वीडियो के अंदर। तो गाइस इसको हमने पहले चला के देखा है, फिर वीडियो बना रहे हैं हम, क्योंकि मतलब पहले चीज़ को चेक करना चाहिए। ये है RGB माउस। तो गाइस ये है RGB माउस और इसकी प्राइस होगी कम से कम 400 से 500 रुपये। आपको इंटरनेट पे मिल जाएगा ये। इसकी ब्रांड आप देख सकते हो, जेबियन इसकी ब्रांड है। और ये है फाउंटेज का कीबोर्ड, RGB कीबोर्ड। इसके अंदर मल्टीपल कलर मिलेंगे आपको। इसकी भी अनबॉक्सिंग करके दिखा दें जल्दी से। सो ये है हमारा RGB कीबोर्ड, फाउंटेज कंपनी का कीबोर्ड है गाइस। और इसको भी हमने पहले यूज़ करके देखा है और बहुत ही खतरनाक कीबोर्ड है गाइस। इसके अंदर की जो लाइटिंग है वो एडजस्टेबल है और यहाँ से लाइट ऑफ ऑन करने का है। और ये इसकी ब्राइटनेस को कम ज़्यादा करने का है, यहाँ से कम ज़्यादा होती है इन बटन से। और ये इसका बैक वगैरह जो भी है। और यहाँ पे लिखा है RGB कीबोर्ड और इफेक्ट लाइट है। क्वालिफिकेशन कुछ यहाँ पे लिख रही है, आप पढ़ना चाहो तो पढ़ सकते हो। और इसके ऊपर कोई पुस्तकें नहीं आई हैं। कन्या जी से पूछ लो बाकी आप। जो मतलब कि जो हम लेकर आए वो हमारे लिए है। अगर आपको इसको चला के भी दिखाएंगे अभी, तो वीडियो के एंड तक बने रहे, बिना स्किप के ही वीडियो को देखें ज़रूर। सो हम चलते हैं और आपको दिखाते हैं कैसा ये चलता है। तो गाइस हम इसको टेस्ट करके दिखाने वाले हैं आपको कि इसकी लाइट वगैरह कैसी है। सो ये रहा इसका USB पिन, लगाते हैं PC के अंदर। जैसे PC के प्लगिंग करते हैं देख लीजिए आप, इसकी लाइट वगैरह हो गई। और ये रहा हमारा माउस, इसकी भी लाइटिंग आप देख सकते हैं, बहुत ही गजब की लाइटिंग है। इधर माउस दिखाना भाई, ये देखो माउस भी RGB माउस है। और इसके साथ 3 बटन हैं। ये मल्टीफायर पता नहीं क्या है कि गेमिंग कीबोर्ड, इसके लिए इसका हमें पता नहीं है। और गाइस यहाँ इसके 2-3 बटन और भी दिए गए हैं, जैसे कि ये 2 बटन हैं और एक ही बीच में दिए गए DPI। और ये तो जैसे सिंपली आता ही है वही है। अब इस कीबोर्ड के अंदर एक फंक्शन अपने को और मिलता है, वो ये है कि जैसे अपने को ये लाइट बंद ऑफ और ऑन करने के लिए है। जैसे मैं आपको दिखाता हूँ, इसको जैसे प्रेस करेंगे लाइट ऑफ हो जाएगी। सो इसके अंदर 2 मोड है, एक तो यह है सिंपल वाला, और F दबाने पर ये ऐसे करती है, ब्लिंक करती है गाइस ऐसे। सो यहाँ से इसकी लाइटिंग कम और ज़्यादा भी कर सकते हैं इस बटन से। सॉरी गाइस मैं दिखा देता हूँ आपको, क्यों नहीं हो रही है, पता नहीं क्या हुआ इसको। बट ये 2 मोड तो इसके जैसे ही ऑन है। और नाइट में काफ़ी अच्छा असर होता है इसका। मैं अंधेरा करके दिखा देता हूँ आपको। सो गाइस नाइट को कुछ इस प्रकार की लाइट हमें देखने को मिलती है। और ये रहा हमारा कीबोर्ड। सो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, कमेंट, शेयर। और इसकी प्राइस मैं बता रहा हूँ गाइस, इसकी प्राइस है 1400 रुपये। ऑफलाइन में हमने ख़रीदा है, अगर आप ऑनलाइन ख़रीदते हो तो आपको मिल जाएगा कम से कम 1200 रुपये तक।